अगर आपको उठते बैठते या नमाज पढ़ते हुए आपके घुटनों में पेन होता है या इनमें से आवाज़ें आती हैं, तो आप इसको किस तरह से सिंपल एक्सरसाइज से मैनेज कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने एक रोल लेना है और उसको अपने घुटनों के नीचे रखना है। वाज़ेह रहे आपकी एड़ी ऊपर ना उठे, आपने इसको प्रेस करना है और 30 सेकंड तक प्रेस करना है, देन रिलैक्स कर देना है। ये एक्सरसाइज आपने 30 बार करनी है दिन में। सेकंड एक्सरसाइज, आपने जब सुबह सवेरे आप उठते हैं, अपने बिस्तर पर बैठे होते हैं, तो आपने अपने पाँव को सीधा करना है और इसको 5 सेकंड तक होल्ड करना है, देन रिलैक्स कर देना है। ये एक्सरसाइज आपने दिन में 30 टाइम करनी है। चंद ही दिनों में ये एक्सरसाइज करने से आपका पेन और जो आवाज़ें आ रही हैं क्रिपिटेशन, वो इंशाल्लाह मैनेज हो जाएंगी।